नमस्कार दोस्तों, हिंदी लुकअप में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, क्या आपके साथ ऐसा होता है कि जब आप उठते बैठते हैं या बैठकर खड़े होते हैं तो आपके घुटनों में से आवाज़ आती है, जैसे कि पटाखे छोटे छोटे फूट रहे हों घुटने के अंदर या हड्डी चटक रही हो घुटने के अंदर। दोस्तों, उठने बैठने पर या बैठकर उठने पर या सीढ़ी के ऊपर चढ़ते समय या नीचे उतरते समय उठने से आवाज़ आना एक आम समस्या होती है, जो कि कई लोगों के साथ, कई भाई बहनों के साथ हो सकती है या हो रही होगी। घुटने से आवाज़ आने के पीछे कई कारण जिम्मेदार हो सकते हैं। सबसे पहला जो कारण होता है घुटने से आवाज़ आने का, वो होता है आपके घुटने के बीच में एक फ्लूइड पाया जाता है, द्रव पाया जाता है। उसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड के बबल्स यानी कि बुलबुले बन जाते हैं, और जब आपके घुटने के अंदर मूवमेंट होती है, गति होती है, तो वह फूटते हैं, जिसके कारण आपको छोटे छोटे पटाखों जैसी या हड्डी चटकने जैसी आवाज़ आती है घुटने से। ऐसा जब होता है तो इंसान को दर्द नहीं होता, यह एक नॉर्मल बात होती है। दूसरा कारण होता है घुटने से आवाज़ आने का, आपके घुटने के अंदर लिगामेंट्स और टेंडन्स पाए जाते हैं। जब आप बैठकर उठते हैं या सीढ़ी चढ़ते उतरते हैं तो ऐसे में टेंडन्स और लिगामेंट्स में खिंचाव आता है। टेंडन्स और लिगामेंट्स के अंदर जो खिंचाव आता है वह भी आपके घुटने में आवाज़ पैदा करता है। ऐसा होना भी नॉर्मल बात होती है, इसमें चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं होती। कुछ लोगों के घुटने की बनावट ही इस प्रकार की होती है कि वे जब चलते फिरते हैं, उठते बैठते हैं, तो दूसरों से अधिक उनके घुटनों में से आवाज़ आती है, जो कि बर्थ से ही, जन्म से ही होता है। घुटने पर यदि चोट लग जाए और यदि आपके जो घुटने की कटोरी, जिसे कि नी कैप कहते हैं, उसमें चोट लग जाए या आपके घुटने के किसी दूसरे पार्ट के अंदर चोट लग जाए तो भी आवाज़ आने की समस्या ज़्यादा हो सकती है, जो कि समय के साथ अपने आप ठीक हो जाती है। यदि आपको ज़्यादा दर्द हो, चोट लगी है आपके घुटने पर और ठीक नहीं हो रही आपकी समस्या, तो ऐसे में आपको हड्डियों के डॉक्टर के पास जाकर सही इलाज लेना चाहिए, दवा लेनी चाहिए। आर्थराइटिस, खासकर जो ऑस्टियो आर्थराइटिस की समस्या होती है, उसमें घुटने में से अधिक आवाज़ आने की समस्या रहती है, और ऐसे में जॉइंट्स के अंदर जो घुटने में जोड़ हैं उनके अंदर दर्द की समस्या भी रहती है। घुटनों में सूजन की समस्या भी रहने लगती है और घुटनों से अधिक आवाज़ आती है। तो यदि आपके बहुत ज़्यादा दर्द या सूजन है घुटने के अंदर और आपकी उम्र 50 से ऊपर है, तो ऐसे में आपको डॉक्टर से सही दवा लेनी चाहिए, ताकि आपकी आर्थराइटिस या गठिए की जो समस्या है उसे कंट्रोल में रखा जा सके। इसके अलावा कुछ लोगों की सर्जरी घुटने की होने के बाद उनके घुटने में से अधिक आवाज़ आने लगती है, जो कि एक नॉर्मल बात है, सर्जरी का साइड इफ़ेक्ट आप मान सकते हैं। तो आपने देखा कि ज़्यादातर घुटने से आवाज़ आने के पीछे जो कारण होते हैं वो नॉर्मल या सामान्य होते हैं, उसमें घबराने की आवश्यकता नहीं होती। लेकिन यदि आपको जोड़ों पर, घुटनों के जोड़ पर बहुत दर्द या सूजन है, साथ में बहुत अधिक आवाज़ आने की समस्या है, तो ऐसे में हड्डियों के डॉक्टर के पास जाकर आपको सही इलाज और दवा लेनी चाहिए। यदि आपको घुटने में आवाज़ आने के साथ घुटने में दर्द और सूजन की समस्या है, तो ऐसे में आपको एक्सरसाइज करके, जैसे कि तैराकी करके या चल फिर के अपना वेट कंट्रोल में करना चाहिए, यदि आप मोटापे के शिकार हैं। इसके अलावा आप दर्द निवारक दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठंडा गर्म सेक कर सकते हैं जोड़ों का। इसके अलावा आपके पास अगला ऑप्शन है, आप किसी अच्छे फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाकर अपनी एक्सरसाइज घुटने के लिए
आप सीख सकते हैं कि आपको कौन सी एक्सरसाइज करनी चाहिए ताकि आपको आराम मिले अपनी कंडीशन से। तो दोस्तों, घुटने से आवाज़ आना एक नॉर्मल बात होती है जब तक कि आपके जोड़ों में दर्द या सूजन की समस्या ना हो। और यदि ऐसा है कि आपको दर्द सूजन नहीं है अपने घुटनों पर, तो आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। बस आपको, यदि आप मोटे हैं तो एक्सरसाइज करके वेट को कंट्रोल में करना चाहिए, सही डाइट का सेवन करना चाहिए, खासकर उनको जिनको ओस्टियोआर्थराइटिस की समस्या है। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी। आज के लिए इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।